प्यारी चिड़िया आसमान में उड़ती है। उसकी चहचहाहट से सुनहली धूप खिलती है। चिड़िया की उड़ान हर दिल को खुश कर देती है। इसकी उड़ान में स्वतंत्रता और आनंद की अनुभूति होती है। चिड़िया अपने घोंसले में लौटकर अपने बच्चों का ध्यान रखती है। प्यारी चिड़िया अपने बच्चों को प्यार और सुरक्षा से पालती है। चिड़ियों की उड़ान का यह पहला अनुभव एक नई यात्रा की शुरुआत है। पहली उड़ान में चिड़िया खुद को स्वतंत्र महसूस करती है। इस यात्रा में हर पल नई खुशियों का एहसास होता है। अब वे आकाश के विस्तार में स्वतंत्रता की अनुभूति करते हैं।